हैं आप लोग? जैसा कि मैंने आपको इसके पहले जो सोशियोलॉजी के लिए वीडियो बनाया था उसमें मैंने आप लोगों को व्हाट इज सोशियोलॉजी, सोशियोलॉजी की डेफिनेशन, सोशियोलॉजी होती क्या है, वो सोशियोलॉजी हमारी सोसाइटी में हमें एज ए सब्जेक्ट क्यों पढ़ने को मिली, क्यों वो इमर्ज हुई, उसके जो फैक्टर्स थे वो क्या थे, और जब सोशियोलॉजी आई तो उसका शुरू में जब न्यू बॉर्न सोशियोलॉजी थी हमारे पास एज ए सब्जेक्ट तो वो कैसी थी, उसके भी फीचर्स देखे थे। प्लस बहुत सारे जो थिंकर्स जिनका कंट्रीब्यूशन रहा सोशियोलॉजी को लाने में, उनके बारे में पढ़ा, वो क्या किस तरह से सोसाइटी में सोशियोलॉजी को लेके आए। जैसा कि मैंने इसके पहले वाले वीडियो में आपको बता चुकी हूँ सोशियोलॉजी के ऊपर जो मैंने बनाया था। अगर आपने नहीं देखा तो पहले जाके उसे देखें, फिर आप इसे देखिए तो आपको समझ में आएगा। इसमें जो आपको बताऊंगी कि सोशियोलॉजी जब डेवलप हो गई, जब एज अ सब्जेक्ट पूरा क्रिएट हो गया उसका सब कुछ, तो उसका नेचर तब कैसा था, फिर उसके यूजेस क्या थे और उसका स्कोप क्या है, किसके अंडर उसको पढ़ा जाता है। ठीक, तो उसका नेचर वो है कैसा, उसका बिहेवियर, उसका कैरेक्टरिस्टिक, ठीक, प्लस उसका यूज़ क्या है सोशियोलॉजी का, वो आ तो गया पर उसका यूज़ है क्या, एक्चुअली वो क्यों है हमारे लाइफ में, उसका नीड क्या है। दूसरा फिर उसके बाद स्कोप, कि वो किस किस एरिया को कवर करता है। ठीक है, उसका एक स्कोप क्या है सोशियोलॉजी का। ठीक, तो सबसे पहले सोशियोलॉजी तो आप जानते हैं, सोशियोलॉजी इज अ साइंस ऑफ सोसाइटी, जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियो में अच्छे से बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर उस वीडियो को देखिए ताकि आपको सोशियोलॉजी का स्टार्टिंग पूरा समझ में आ जाए, फिर आप इसको देखेंगे तो आपको और अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। तो सोशियोलॉजी, व्हाट इज सोशियोलॉजी? सोशियोलॉजी इज अ साइंस ऑफ सोसाइटी इन अ शॉर्ट, बट उसका डेफिनेशन भी है पूरा, अच्छे से आप उस वीडियो में देख लेंगे। तो आइए नेचर, सबसे पहले क्या पढ़ेंगे, इसका नेचर, कि सोशियोलॉजी होता कैसा है, एक्चुअली में वो सोशियोलॉजी होता कैसा है। तो मैंने उसमें भी आपको नेचर बताया होगा उस पहले वाले वीडियो में, बट वो जो नेचर है ना, वो जो सोशियोलॉजी तुरंत इमर्ज हुई थी, एज अ होल सब कुछ डाल दिया गया था उसमें, तब उसका नेचर जो था वो था जो मैंने पहले वीडियो बनाया था। अब जो नेचर है, जो एज अ सब्जेक्ट प्लस सिस्टमैटिक डिसाइड कर दिया गया सोशियोलॉजी, तब उसका बिहेवियर क्या था, अब उसके बारे में हम लोग ये पढ़ेंगे। ठीक है, तो देखिए पहला, हम तो नेचर पढ़ने वाले हैं, तो पहले पहला टॉपिक नेचर डिस्कस करते हैं। तो पहला है सोशियोलॉजी इज अ इंडिपेंडेंट साइंस, इंडिपेंडेंट साइंस है। सोशियोलॉजी क्या है? इंडिपेंडेंट साइंस है। इट मीन्स कि सोशियोलॉजी जो है और अदर सब्जेक्ट पे डिपेंडेंट नहीं है। जैसे फिलॉसफी है हमारी, जैसे पॉलिटिकल फिलॉसफी है, ये सारे सब्जेक्ट क्या है, अदर सब्जेक्ट पे डिपेंडेंट है, उसके कंटेंट से लेके उसका कंटेंट। लेकिन जो सोशियोलॉजी है वो इंडिपेंडेंट है, वो और किसी से भी एफिलिएट नहीं करता है। इसकी खुद की टर्म्स, इसके खुद की कंडीशन है, इसकी खुद की बाउंड्री है, इसके खुद के मेथड है, कि ये नहीं किसी से इसने बोरो किया है कुछ, सब कुछ इसके खुद का है, सब कुछ ये इंडिपेंडेंट है, ये खुद से, मतलब इस सब कुछ इसका मैटर, इसकी बाउंड्री, इसकी लिमिटेशंस, इसके जो कुछ भी है इसका खुद का है, कहीं से इसने बोरो नहीं किया है। इसीलिए सोशियोलॉजी इज इंडिपेंडेंट साइंस। ठीक है, इंडिपेंडेंट साइंस है। दूसरा, सोशियोलॉजी इज अ सोशल साइंस नॉट अ फिजिकल साइंस। सोशियोलॉजी क्या है? एक सोशल साइंस है, ना कि फिजिकल साइंस है। कैसे? जो सोशल साइंस है वो बात करता है सोसाइटी की, उसमें हिस्ट्री भी इंक्लूड है, पॉलिटिकल भी इंक्लूड है, उसमें सोसाइटी इंक्लूड है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक सब कुछ इंक्लूड है, वो ओवरऑल लेके चलता है। लेकिन ये नहीं कि किसी से बोरो किया गया है, जैसे कि हमने पढ़ा कि इंडिपेंडेंट, वो इंडिपेंडेंट है। यहाँ बता सोशल साइंस से निकला है, वो निकला ज़रूर है, लेकिन वो इंडिपेंडेंट है, वो किसी और की चीज़ों को अपने में लेके नहीं, किसी और के मैथड या किसी और के टॉपिक लेके नहीं आया है। सोशियोलॉजी जो है इंडिपेंडेंट है, बट ये फिजिकल साइंस नहीं है, ये सोशल साइंस है, सोसाइटी का साइंस है, ना कि फिजिकल साइंस। फिजिकल साइंस जैसे कि हमारा मैथ्स, हमारा बायो, हमारा एस्ट्रोनॉमी, मतलब कि जो फिजिकल जो सोसाइटी के स्ट्रक्चर से, मतलब सोसाइटी से ना रिलेटेड हो, बल्कि सोसाइटी के फिजिकल एक्टिविटी से रिलेटेड चीज़ें हैं, उससे ना होकर ये सोसाइटी की स्टडी करता है। तो सोशियोलॉजी इज अ सोशल साइंस नॉट अ फिजिकल साइंस, ना ही वो मैथमेटिक्स है, ना बायोलॉजी, ना एस्ट्रोनॉमी, ना जियोलॉजी। तो सोशियोलॉजी क्या है? सोशल साइंस है, जैसे कि हिस्ट्री है, सिविक्स है, ज्योग्राफी है, पॉलिटिकल साइंस, तो वो है हमारी सोशल साइंस है, नॉट अ फिजिकल साइंस, like a mathematics, geography, sorry, not a mathematics, biology, geology, like that. तीसरा सोशल, और हाँ आप इसमें पहले और दूसरे में कंफ्यूज मत होइएगा। सोशियोलॉजी इज इंडिपेंडेंट साइंस, कि उसका मतलब वो इंडिपेंडेंट है, किसी और पर नहीं डिपेंडेंट। जैसे
हमारी हिस्ट्री है वो कहीं और डिपेंडेंट थोड़ी है, वो अपनी जो उसकी हिस्ट्री है, खुद की हिस्ट्री है, स्टडी करने के बाद जो थ्योरी आई उसका खुद का लिमिटेशन, उसकी खुद की मेथड, खुद की बाउंड्री। वैसे ही सोशियोलॉजी है, उसकी भी खुद का टॉपिक है, उसकी खुद की लिमिटेशन, उसकी खुद की बाउंड्री, उसके खुद के मेथड्स। उसने कहीं से कुछ नहीं लिया, उसने सोसाइटी की स्टडी की और उसमें अपने जो भी टॉपिक्स थे इन्वॉल्व किए। अब तीसरा जो हमारा पॉइंट आता है, सोशियोलॉजी इज अ कैटेगोरिकल नॉट अ नॉर्मेटिव डिसिप्लिन। कैटेगोरिकल नॉट अ नॉर्मेटिव डिसिप्लिन, ठीक। नॉर्मेटिव मीन्स कि फ्यूचर में क्या होने वाला है, व्हाट इज, व्हाट शुड बी। तो जो सोशियोलॉजी है वो क्या स्टडी करता है, कैटेगोरिकल मतलब जो प्रेजेंट में चल रहा है, प्रेजेंट में कैटेगराइज, जो हम प्रेजेंट में देख रहे हैं कैसा सोसाइटी है उसी की स्टडी। अच्छा सोसाइटी में ये होता है, ऐसे होता है, हमने देखा, उसकी स्टडी की, वही हमारी सोसाइटी में हम पढ़ते हैं। हम कोई परसेप्शन या कोई भी प्रेडिक्शन नहीं करते हम सोशियोलॉजी में। नॉर्मेटिव नहीं है, फ्यूचर उसमें हम नहीं कुछ डिसाइड करते, क्योंकि आगे सोसाइटी जिस 10 साल बाद, 1 डिकेड बाद सोसाइटी का क्या फॉर्म होगा हमें किसी को नहीं पता। तो सोसाइटी नॉर्मेटिव नहीं है, नॉर्मेटिव डिसिप्लिन नहीं है, वो क्या कैटेगरिकल है, क्योंकि सोसाइटी किस तरह से, किस स्पीड से चेंज होगी, क्या क्या टेक्नोलॉजिकल, क्या क्या सोसाइटी में चेंज होगी, किसी को नहीं पता। इसलिए वो जो प्रेजेंट में है वो उसी को स्टडी करते हैं, वही हमारी सोसाइटी है, वही सोशियोलॉजी है, नॉर्मेटिव नहीं है, ठीक। चौथा, सोशियोलॉजी इज अ प्योर नॉट अ अप्लाइड साइंस। प्योर नॉट एन अप्लाइड साइंस, प्योर साइंस है, अप्लाइड साइंस नहीं है। इसका मतलब प्योर साइंस है, अप्लाइड साइंस नहीं है। तो जैसे हमारा सोशियोलॉजी है, ठीक है, अप्लाइड साइंस नहीं है, प्योर साइंस है। ऐसा जैसे देखो सोशियोलॉजी में जो चीज़ें हम पढ़ते हैं, समझते हैं और एज अ थ्योरी लिखी रहती है, इसको हम प्रैक्टिकल फॉर्म में नहीं लाते हैं। जैसे हम एग्जाम्पल अप्लाइड देखिए, जैसे हम इंजीनियरिंग पढ़े कि हमें घर का नक्शा, सिविल इंजीनियर जो होते हैं वो घर का नक्शा कैसे बनाए, किसी आर्किटेक्ट को कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे बनाना है, क्या करना है, कैसे करना है, वो पूरा वो बना के सीखते हैं। अच्छा इतना इतना लेंथ होना चाहिए, इतना ब्रेथ होना चाहिए, ये यहाँ ऐसे बनेगा, इतनी कम जमीन में इतनी बड़ी बिल्डिंग कैसे बना दें। तो वो जो चीज सीखते हैं फिर उसको प्रैक्टिकल करते हैं ना, फिर वो जा जाके जगह जगह की बिल्डिंग्स को बनवाते हैं, वो जो सीखे उसका प्रैक्टिकल है वहाँ। लेकिन जो हम ये सोशियोलॉजी पढ़ रहे हैं वो तो हम जान रहे हैं ना, उसका कुछ प्रैक्टिकल तो हम आगे करने नहीं वाले हैं। सोशियोलॉजी पढ़ के आप कुछ प्रैक्टिकल करने वाले, हाँ आप समझ जाएंगे कि हाँ सोशियोलॉजी में ये बातें पढ़ती, ऐसी सोसाइटी, हम सोसाइटी को अंडरस्टैंड कर गए, लेकिन उसमें कुछ प्रैक्टिकल तो हम कर नहीं पाएंगे। तो क्या एन अप्लाई, नॉट एन अप्लाइड साइंस, ऐसा कुछ नहीं इसमें हम अप्लाई कर सके। ये क्या है, प्योर साइंस है, जिसको हम पढ़े, समझे और अंडरस्टैंड किया और थ्योरी के फॉर्म में वो हमारे पास है, इसको हम अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक। जैसे बायो में हमने पढ़ा कि डॉक्टर ने पता सर्जरी ऐसे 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 होती, पूरे स्टेप्स, फिर वो सर्जरी वो करेंगे ना सामने वाले पर्सन पे। लेकिन सोशियोलॉजी में आप जो पढ़े क्या उसको फिर अप्लाई कर पाएंगे। तो ये अप्लाइड साइंस नहीं है, ये प्योर साइंस है। जिस चीज़ को हम अप्लाई कर रहे हैं वो अप्लाइड साइंस, जिस चीज़ को अप्लाई ना कर पाए वो प्योर, ठीक। ऐसे ये याद करने के लिए बता रही हूँ, ठीक है, कि अप्लाई जिसको कर पाए वो अप्लाइड साइंस होता है, ठीक। फिर पांचवा पॉइंट, सोशियोलॉजी इज द रिलेटिवली एंड एब्स्ट्रैक्ट साइंस एंड नॉट अ कॉन्क्रीट साइंस। व्हाट? एब्स्ट्रैक्ट साइंस नॉट अ कॉन्क्रीट साइंस। अब ये एब्स्ट्रैक्ट साइंस क्या है और कॉन्क्रीट साइंस क्या है, ठीक है। जैसे कि हम सोशियोलॉजी पढ़ते हैं, ठीक है, तो कॉन्क्रीट का मतलब होता है एब्सोल्यूट, कॉन्क्रीट का मतलब होता है एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मतलब एकदम करेक्ट, एकदम एग्जैक्ट। तो जो होता है ना, जो हमारा सोशियोलॉजी होता है वो एब्सोल्यूट नहीं होता, एकदम एक्यूरेट नहीं होता है, वो एब्स्ट्रैक्ट साइंस होता है, कॉन्क्रीट नहीं, वो एकदम एब्सोल्यूट, एकदम एक्यूरेट, एकदम टू द पॉइंट नहीं होता है, वो एब्सोल्यूट। हम क्योंकि एक जनरलाइज वे सोसाइटी, जनरल वे में सोसाइटी की स्टडी करते हैं, एकदम एक्यूरेसी कैसे आ पाएगी? हम 1 करोड़ लोगों की स्टडी कर रहे हैं एक साथ, तो एकदम उसमें एक्यूरेसी कैसे हो पाएगी? नहीं हो पाएगी, वो बाइस तो कहीं ना कहीं हो ही जाएगा। तो वो एब्सोल्यूट नहीं है, वो एब्स्ट्रैक्ट है, नॉट इन कॉन्क्रीट। एब्सोल्यूट नहीं है, वो एब्स्ट्रैक्ट है, वो एग्जैक्ट नहीं है, वो टू द पॉइंट नहीं है। एक जनरलाइज पॉइंट ऑफ व्यू है कि सोशियोलॉजी अच्छा ऐसे है, जैसे एक अर्बन सोसाइटी है, रूरल सोसाइटी, हर पूरे हमारी कंट्री की अर्बन सोसाइटी की स्टडी की, रूरल सोसाइटी की स्टडी की गई, तो पाया गया कि रेप केसेस कहाँ ज़्यादा है? अर्बन सोसाइटीज़ में, अर्बन सोसाइटीज़ में रेप केसेस ज़्यादा है। तो ये क्या मतलब
मतलब क्या एकदम एक्यूरेट। तो क्या जो हमको रिजल्ट निकल के आया जो कि हाँ अर्बन में ज़्यादा रेप केसेस है, रूरल में कम, चाहे रूरल में कम अर्बन में ज़्यादा, तो क्या ये एकदम एक्यूरेट होंगे, टू द पॉइंट होंगे, एकदम क्या एकदम सही रिजल्ट आया होगा? हाँ एन एवरेज, हाँ ऐसा हो सकता है, एक एवरेज एक प्रोपोर्शन में हम रेशियो में कह सकते हैं, हाँ ये सही, लेकिन ये तो टू द पॉइंट एकदम एग्जैक्ट एंड एब्सोल्यूट आंसर है? नहीं, आंसर एब्सोल्यूट आंसर नहीं, क्योंकि इतनी लोगों की जब हम स्टडी करते हैं तो एक्यूरेसी की तो बात ही खत्म हो जाती है एकदम। हाँ एन एवरेज जो चीज़ है ये कह सकते हैं। तो वही बात है कि वो एब्सोल्यूट नहीं है, एब्स्ट्रैक्ट है। जैसे कि कहीं वॉर हुआ तो सोशियोलॉजी क्या करेगा कि उस वॉर में वो वॉर क्यों हुआ, कैसे हुआ, ये सारी चीज़ें स्टडी नहीं करेगा। एक जनरलाइज वे, लोगों की एक जनरलाइज उस टाइम की सिचुएशन जो होगी वो उसको बताएगा, क्योंकि सोशियोलॉजी इन एब्सोल्यूट थिंग कितने लोग थे कि पहले किसने वॉर किया, बाद में, इन सब चीज़ों पे फोकस नहीं करता। वो एक जनरलाइज, मतलब एक ओवरऑल उस वक्त का थिंकिंग क्या था, कंडीशन क्या था, सिचुएशन क्या थी, सर्कमस्टांसेस क्या थी, ये सारी चीज़ें एब्स्ट्रैक्ट साइंस डिस्कस करता, ना कि एब्सोल्यूट कि इतना था, इतने इस सन में, इस सिचुएशन में, इस प्लेस पे ये चीज़ें हुई, ये डिस्कस नहीं करता है हमारा सोशियोलॉजी। ठीक, तो वो एब्स्ट्रैक्ट साइंस है, नॉट ए कॉन्क्रीट साइंस, वो एब्सोल्यूट नहीं है। ठीक, सोशियोलॉजी इज नॉट जनरलाइजिंग एंड नॉट अ पर्टिकुलराइजिंग और इंडिविजुअल। जो सोशियोलॉजी है वो जनरलाइजिंग है, जनरलाइज स्टडी है। ठीक, नॉट अ पर्टिकुलराइजिंग, एक पर्टिकुलर को लेकर स्टडी नहीं है, और इंडिविजुअल साइंस, किसी एक की इंडिविजुअल साइंस नहीं है वो, किसी एक की स्टडी, मतलब एक पर्टिकुलर चीज़ पे स्टडी हो, एक ओवरऑल जो सोसाइटी में चीज़ चल रही है हम उसकी बात करते हैं। जैसे कि जैसे कोई एक्सेप्शन केस है, जैसे एक मर्डर हुआ, उस मर्डर में एक नई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया। जैसे कि कोई इंसान, उसका मर्डर किया गया थ्रू अ न्यू टेक्निकल डिवाइस। ठीक, तो उसको हम सोशियोलॉजी में उस मर्डर केस को नहीं पढ़ेंगे। एक ओवरऑल जो मर्डर करने का तरीका है, जो मेजोरिटी सोसाइटी में होते हुए आया है कि मर्डर चाकू से कर दिया, गन से कर दिया, गला दबा दिया, गला घोट दिया, ये सारी चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें हम पढ़ते हैं हाँ सोशियोलॉजी में। जो जनरलाइज जो चीज़ें हो चल रही हैं, मतलब ओवरऑल वे में जो चीज़ें मेजोरिटी में हो रही हैं उनकी स्टडी करते हैं, ना कि जो पर्टिकुलर एक इंडिविजुअल के साथ एक एक्सेप्शनल चीज़ें हुई उसकी बात हम करते हैं। इसमें एक इंडिविजुअल साइंस नहीं है, एक पर्टिकुलर की बात नहीं कर रहा है, उस पर्टिकुलर को मिला के जो ओवरऑल सोसाइटी बनी है वो उसकी बात कर रहा है। ठीक, वो एक्सेप्शंस की बात नहीं कर रहा है, वो ओवरऑल सोसाइटी को लेकर चल रहा है, पर्टिकुलर इंसान की बात नहीं करता है वो। ठीक, अब साथ में सोशियोलॉजी इज अ जनरल साइंस एंड नॉट अ स्पेशल साइंस। वो सोशियोलॉजी जो है एक जनरल साइंस है, वो स्पेशल साइंस नहीं है। जैसे कि हमारा हिस्ट्री है, हिस्ट्री में क्या पढ़ते हैं, जो भी हमारे पास्ट में चीज़ें हुई हैं हम वही पढ़ते हैं हिस्ट्री में। ठीक, तो हिस्ट्री में क्या आ गया, जो भी हमारे पास्ट में चीज़ें हुई हैं। इकोनॉमिक्स डील विद ऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जस्ट लाइक पैसे और करेंसी, या हमारे कंट्री में जो भी इस तरह की चीज़ें जो हो रही हैं इकोनॉमी से रिलेटेड, एक्सपेंस से पैसे से रिलेटेड, वो सारी चीज़ें क्या इकोनॉमिक्स में आ जाती हैं। पॉलिटिक्स में क्या, पॉलिटिकल साइंस में क्या, जो भी पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, हमारी गवर्नमेंट हमारे गवर्नमेंट सिस्टम से, इन सारी चीज़ों से जो रिलेटेड है वो पॉलिटिक्स में चले जाते हैं, पॉलिटिकल साइंस में। लेकिन सोशियोलॉजी में क्या आता है, ओवरऑल सब कुछ, उसमें हिस्ट्री भी हम पढ़ते हैं कि हमारे पास्ट में मैरिज कैसा था, उसमें हम पॉलिटिकल साइंस में पढ़ते हैं कि हाँ मैरिज के कौन कौन से लॉ, कौन कौन से एक्ट आए, उसमें हम क्या प्लस हिस्ट्री पढ़ लिया, पॉलिटिकल पढ़ लिया, साइकोलॉजी भी पढ़ते हैं कि लोगों की क्या थिंकिंग थी पहले सती प्रथा को लेके, फिर अब क्या हुई। ठीक, इकोनॉमिक्स भी पढ़ते हैं कि इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस वुमेन्स में आने से क्या, वुमेन के स्टैंडर्ड कहाँ से कहाँ पहुँच गए। तो मतलब ओवरऑल हम पढ़ते हैं, जनरल साइंस है जो सभी को इंक्लूड कर लेता है, ना कि एक स्पेशल साइंस में एक स्पेशल बातें बताई जाए। ठीक, 8वां सोशियोलॉजी इज बोथ रैशनल एंड एम्पेरिकल। रैशनल क्या होता है, एम्पेरिकल क्या होता है। एम्पेरिकल वो होता है जिसको ऑब्जर्व करके, एक्सपेरिमेंट करके उन चीज़ों को, उसका डाटा प्रिपेयर करते हैं, समझते हैं, उस चीज़ को गैदर करते हैं, अंडरस्टूड करते हैं। लेकिन जो रैशनल क्या होता है, रैशनल वो होता है जिसके रीजंस, जिसको हम चीज़ें समझे, थ्योरी है, उसको पढ़ा, उसको अंडरस्टैंड किया, उसको समझा, अच्छा रैशनैलिटी में दिमाग आया, अच्छा ये चीज़ें हुई तो इसके पीछे ये रीज़न था, ठीक है,
हमारा दिमाग एक साइंटिफिक वे में समझ गया। बट एम्पेरिकल क्या कहता है, एम्पेरिकल कहता है कि नहीं, सिर्फ थ्योरी से समझ जाना इज नॉट इनफ। एम्पेरिकल में हमें क्या करना होता है, हमें खुद से देख के ऑब्जर्व करके इस चीज़ को, उस पर हम डाटा मतलब सब कुछ उसको प्रैक्टिकल वे में करके, एक्सपेरिमेंट करके जो चीज़ें हमें गैदर होती हैं, हम वो होता है हमारा एम्पेरिकल साइंस। तो हमारा जो सोशियोलॉजी है वो हमारा रैशनल होता है, हम थ्योरीज पढ़ के समझते हैं, अच्छा ठीक है इसके पीछे ये रीज़न था, ये चीज़ें हुई थी, ठीक ऐसा वजह था तो ये हुआ। उसमें हम कोई एक्सपेरिमेंट करके कुछ चीज़ें नहीं, जो चीज़ें हो चुकी हैं उनको हम एज ए सोसाइटी में जो चल रहा है उसकी स्टडी करते हैं, ना कि एम्पेरिकल साइंस होता है हम कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करते, कोई प्रैक्टिकल बात नहीं करते, ठीक है। तो ये हमारा नेचर इंडिपेंडेंट है, किसी और से रिलेटेड नहीं है, अपना खुद का वे, मेथड, लॉ, बाउंड्री सब कुछ है उसका। सोशल साइंस है, ना कि फिजिकल साइंस। मैथ, बायोलॉजी, जोलॉजी, फिजियोलॉजी ये सारी चीज़ें नहीं, वो सोशल साइंस का सब्जेक्ट है। सोशियोलॉजी इज अ कैटेगोरिकल नॉट अ नॉर्मेटिव, वो फ्यूचर पर्सपेक्टिव पे नहीं करता, जो चल रहा है प्रेजेंट में, क्योंकि फ्यूचर में क्या ही हो सकता है वो किसी को नहीं पता, सोसाइटी में क्या बदलाव आएगा। क्या 10 साल पहले किसी ने सोचा था कि इस तरह का कोरोना वायरस आ जाएगा और इतनी टेक्नोलॉजी से हमें पढ़ना पड़ेगा, ऑनलाइन क्लासेस नहीं। तो 10 साल बाद क्या होगा किसी को नहीं पता सोसाइटी में, इसलिए हम कोई पर्सपेक्टिव नहीं लेके चलते फ्यूचर का, हम जो प्रेजेंट में है उसकी स्टडी करते हैं, ठीक। सोशियोलॉजी इज अ प्योर नॉट एन अप्लाइड साइंस, प्योर है, अप्लाइड नहीं है। मीन्स व्हाट, प्योर है, हम इसको पढ़ते तो है, समझते हैं, पर कहीं अप्लाई नहीं करते, ठीक। क्या आप सोशियोलॉजी पढ़ के इसको अप्लाई करने वाले हो? नहीं, आपने समझा कि हाँ सोसाइटी होती है, लेकिन अप्लाइड जैसे इंजीनियरिंग है, बायोलॉजी, इसको हम अप्लाई नहीं करते हैं, ठीक। इसके बाद सोशियोलॉजी इज अ रिलेटिव एंड एब्स्ट्रैक्ट साइंस नॉट एन कॉन्क्रीट एब्सोल्यूट। सोशियोलॉजी एब्सोल्यूट चीज़ें नहीं देता, एक जनरलाइज वे में जो हमारे थॉट है सोसाइटी को लेकर वो हमें देता है, ठीक। सोसाइटी इज जनरलाइजिंग नॉट अ पर्टिकुलराइजिंग और इंडिविजुअल साइंस। जो सोशियोलॉजी है वो हमें एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की जो एक्सेप्शनल बात है वो हमें नहीं बताता, एक ओवरऑल बेसिस पे, एवरेज बेसिस पे क्या पूरी सोसाइटी में हो रहा है हम उसकी बातें करते हैं, ठीक। सोशियोलॉजी इज अ जनरल साइंस नॉट अ स्पेशल साइंस। सोशियोलॉजी जो है वो जनरल साइंस है, स्पेशल साइंस नहीं। ये सारी चीज़ें हैं। एंड एम्पेरिकल साइंस, एम्पेरिकल भी कैसे है कि हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, बार बार चीज़ों को ऑब्जर्व करते थे, सोसाइटी में ये चीज़ हो रही है, अच्छा ये चीज़ हो रही है, ये चीज़ हो रही है, बार बार हो रही है, अच्छा तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं होना, तो फिर वो थ्योरी बना देते हैं, अच्छा एक थ्योरी। एम्पेरिकल भी है, इसमें हम एक्सपेरिमेंट ऑब्जर्व भी चीज़ों को करते हैं, समझते हैं, फिर सोसाइटी हमें समझ में आते हैं, फिर उसमें थ्योरीज बनाते हैं, और ये थ्योरी को समझ के हम अंडरस्टूड करते हैं, अच्छा ये चीज़ें थी तो ऐसी हुई, तो वो हमारा रैशनल भी है जिसमें थ्योरी भी आता है, एम्पेरिकल भी है जिसमें हमारा एक्सपेरिमेंट, हमारा ऑब्जर्वेशन, हमारी चीज़ें आती हैं, तो हमारा रैशनल भी है प्लस एम्पेरिकल भी है। तो हमारा ये सारी चीज़ें हुई, नेचर हुई। अब हम क्या पढ़ेंगे, हमारा स्कोप, ठीक है, स्कोप पढ़ते हैं, फिर यूजेस ऑफ सोशियोलॉजी, ठीक है। हमने नेचर पढ़ा था सोशियोलॉजी का, अब हम उसका स्कोप पढ़ेंगे, क्योंकि सोशियोलॉजी जो है बहुत ही इलास्टिक है, बहुत ही फ्लैक्सिबल है, तो वो कहाँ शुरू होगी कहाँ ख़त्म हो रहा है, उसकी बाउंड्रीज कहाँ से कहाँ तक है, ये डिसाइड करना बहुत ही टफ वर्क है, उसको एक लिमिटेड स्कोप में कर देना बहुत ही टफ वर्क है। इसीलिए जो स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी है उसको फिर भी हम एक उसका स्कोप बनाने के लिए हमने 2 मेन स्कूल्स ऑफ थॉट रिगार्डिंग स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी बनाए। 2 मेन स्कूल्स ऑफ थॉट, व्हाट 2 मेन स्कूल्स ऑफ थॉट जो है हमने बनाया था कि हम स्कोप डिसाइड कर सकें। वो बहुत मुश्किल है, बट हम थोड़ा सा उसको पढ़ने के लिए इजी बनाने के लिए हमने उसको डिसाइड किया और 2 मेन स्कूल ऑफ थॉट बनाए, 2 मेन स्कूल ऑफ थॉट, जिसमें पहला है स्पेशलिस्टिक एंड एंड नहीं यहाँ लगेगा, यहाँ और लगेगा, स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक, दोनों एक ही है, बस इसको इस नाम से भी जाना जाता है और इस नाम से भी जाना जाता है। तो द स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक स्कूल, और दूसरा क्या है, द सिंथेटिक स्कूल, ठीक। इन्हीं दोनों के अंदर, इन्हीं 2 स्कूल्स के थॉट्स के अंदर हम पूरी स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी को पढ़ते हैं। तो जो पहला हमारा टॉपिक है स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक, इसमें क्या है, ये जो था इसको देने वाले, इस थॉट ऑफ स्कूल को देने वाले जर्मन जियोलॉजिस्ट थे जॉर्ज सिमले, जो कि जर्मन जियोलॉजिस्ट थे, ठीक। एंड जो ऑथर थे, जो इसको सपोर्ट करते थे, जो इसके सब्सक्राइबर थे, और वो कौन था, विरकांदर एंड मैक्स वेबर, जो कि इसको सपोर्ट करते थे, इसके फुली सपोर्ट में थे। देखो वो अपने थॉट्स भी दिए इन्होंने इस स्कूल ऑफ थॉट, स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक स्कूल के थॉट्स के अंदर। तो जैसे कि जॉर्ज सिमले ने कहा
जॉर्ज सिमले ने बताया कि स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी क्या होता है। तो उसमें इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा कि प्योर एंड इंडिपेंडेंट स्टडी ऑफ सर्टेन एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिलेशन। देखो यहाँ से बटा हुआ है, सॉरी, ये पहला पॉइंट जो उन्होंने कहा था, ये दूसरा पॉइंट जो उन्होंने कहा था, और ये तीसरा पॉइंट जो उन्होंने कहा। ठीक, उन्होंने पहला पॉइंट कहा, ये जर्मन जियोलॉजिस्ट ने जॉर्ज सिमले टुवार्ड्स स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक स्कूल के बारे में उन्होंने क्या बताया कि प्योर एंड इंडिपेंडेंट ये सोशियोलॉजी है वो क्या है, प्योर है और इंडिपेंडेंट है। इनके प्योर कहने का मतलब था कि प्योर मतलब प्योर में कोई अप्लाइड चीज़ें नहीं आती, इसको अप्लाई कर सके। प्योर मतलब सारी थ्योरेटिकल चीज़ें होती हैं। तो जो थ्योरेटिकल चीज़ें होती हैं वो थ्योरी है तो थोड़ी होगी, लिमिटेड होगी। उसको लिमिटेड करने के लिए इन्होंने कहा कि वो प्योर है और इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट है ठीक है, पर प्योर है। और प्योर का उन्होंने जो यूज़ किया वर्ड इन द सेंस कि वो बहुत ही लिमिटेड है, ये बताने के लिए। ठीक, उनका दूसरा जो पॉइंट ऑफ व्यू था सोशियोलॉजी को लेके, जो स्कोप डिसाइड करता था, वो ये कहता था, वो ये था कि स्टडी ऑफ सर्टेन एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप ओनली। वो उन्होंने बताया कि जो सोशियोलॉजी है वो कुछ ही जो एस्पेक्ट होते हैं ह्यूमन रिलेशनशिप के, एक और दूसरे ह्यूमन के बीच में जो इंट्रैक्शन होता है उसका जो कुछ एस्पेक्ट है उसी की स्टडी क्या करता है हमारी सोशियोलॉजी। अपने दूसरी बात जो उन्होंने कही वो यही कही, पहली बात कि वो प्योर इंडिपेंडेंट है, प्योर कह के उन्होंने इसे लिमिटेड कर दिया। दूसरी बात ये कि स्टडी ऑफ सर्टेन एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप, ये सिर्फ और सिर्फ ओनली लास्ट में लगाया उनके, ओनली, तो सिर्फ और सिर्फ कुछ जो सर्टेन मतलब कुछ जो एस्पेक्ट है, जो पहलू हैं ह्यूमन रिलेशनशिप के, वो उसी को बताता है। तीसरा, फॉर्म्स ऑफ रिलेशनशिप नॉट देयर कंटेंट, फॉर्म्स ऑफ रिलेशनशिप बताता है, नॉट देयर कंटेंट, कि जो फॉर्म्स है, अलग अलग फॉर्म्स है जो रिलेशनशिप के, वो बताता है, लेकिन उसके अंदर के जो कंटेंट है एक्चुअली वो है कैसा, क्या है, क्यों है, ये सारी चीज़ें नहीं बताता। ठीक, तो जो जॉर्ज सिमले थे उन्होंने बड़ा ही लिमिटेड सोशियोलॉजी को रखा, बहुत ही लिमिटेड थॉट के साथ। क्या ऐसा थोड़ी होता है, ये सारी चीज़ें थोड़ी ना है कि बस कुछ ही एस्पेक्ट की स्टडी करे या कुछ बस रिलेशनशिप के फॉर्म्स को पढ़े, उसके अंदर की चीज़ें ना बताए, ऐसा कुछ नहीं था। बट इनके हिसाब से स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी ये था स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक के अंदर। जैसे कि इन्होंने अपना, जॉर्ज सिमले ने अपने स्कोप बताया सोशियोलॉजी के लिए, वैसे विक्रम दत्त एंड मैक्स वेबर ने भी बताया स्पेशलिस्टिक थॉट के अंदर। उसमें विक्रम दत्त ने क्या कहा कि मेंटल और साइकोलॉजिकल जो चीज़ें होती हैं एक ह्यूमन को दूसरे ह्यूमन से इंट्रैक्शन और आपस में इंट्रैक्ट कराने की और एक दूसरे से रिलेशनशिप क्रिएट करने की, वो जो स्टडी होती है ना, वही स्टडी हम सोशियोलॉजी में करते हैं। मेंटल और साइकोलॉजिकल जो इंट्रैक्शन और होता है, बात चीज़ें होती हैं और एक दूसरे से हम इंट्रैक्ट करते हैं, बातें करते हैं, रिलेशनशिप क्रिएट करते हैं, तो वो क्या, उसके वही स्टडी होता है, सोशियोलॉजी करता है। वो कौन ने कहा, विक्रम दत्त ने कहा। फिर मैक्स वेबर ने क्या कहा, मैक्स वेबर ने कहा कि ये सिर्फ और सिर्फ जो रिलेशनशिप होते हैं, जो ह्यूमन रिलेशनशिप होते हैं, सिर्फ उसकी स्टडी करता है, सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन रिलेशनशिप की स्टडी करता है, मैक्स वेबर ने कहा। जो जॉर्ज सिमले का आपने देखा ही कि प्योर एंड इंडिपेंडेंट है, स्टडी ऑफ सर्टेन एस्पेक्ट है ऑफ ह्यूमन रिलेशनशिप के, कुछ ही एस्पेक्ट को बताता है। दूसरा, फॉर्म ऑफ रिलेशनशिप नॉट देयर कंटेंट, वो रिलेशंस के फॉर्म को बताता है पर उसके कंटेंट को नहीं बताता। विक्रम दत्त ने बताया कि वो सिर्फ और सिर्फ मेंटल और जो साइकोलॉजिकल वे होता है इसके थ्रू हम एक दूसरे को समझते हैं, जानते हैं, दूसरे करीब आते हैं, फिर एक रिलेशनशिप क्रिएट करते हैं, उसी की स्टडी जो है सोशियोलॉजी करता है। फिर मैक्स वेबर ने बताया, और मैक्स वेबर ने क्या कहा, मैक्स वेबर के लिए एक सोशल बिहेवियर जो होता है एक पर्टिकुलर पर्सन का, उसके बारे में इन्होंने बात की। तो जैसे कि विक्रम ने बताया था हमें, ने क्या बताया था कि जो मेंटल और साइकोलॉजिकल थिंकिंग होता है, जिसमें सोसाइटी उसको मेंटल साइकोलॉजिकल थिंकिंग को अफेक्ट करती है, फिर दोनों इंटरेक्ट करते हैं, रिलेशनशिप एक दूसरे को जानते हैं, क्रिएट रिलेशनशिप विद ईच अदर, इंटरेक्ट विद ईच अदर, वो सारी चीज़ें किसमें पढ़ते हैं, विक्रम दत्त के अकॉर्डिंग हम स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी के अंदर वो सारी चीज़ें आती हैं। अब मैक्स वेबर ने क्या कहा, एक ह्यूमन सोशल बिहेवियर जो होता है ह्यूमन का, वो हम स्टडी करते हैं। जैसे कि हमने आपको स्कोप में पहले स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक स्कूल को बता दिया, वो क्या स्कोप को मतलब वो कितना किस एरिया को कवर करता है। उन्होंने बताया कि सोशियोलॉजी में सोशियोलॉजी की क्या क्या कवर करता है स्पेशलिस्टिक और फॉर्मलिस्टिक में। ठीक है, जॉर्ज सिमले ने जैसा कि बताया बहुत लिमिटेड कर दिया इन लोगों ने सोशियोलॉजी का स्कोप, इसलिए इसका बहुत सारा ड्रॉबैक हुआ, इसलिए नया स्कूल बना द सिंथेटिक स्कूल। इसमें सोशियोलॉजी का रियल स्कोप बताया गया। इसमें उन्होंने बताया
सोशियोलॉजी इज अ सिंथेसिस ऑफ सोशल साइंस। जितने भी सोशल साइंसेज हैं सबका सिंथेसिस, सबका मिला दे तो ये पूरा एक सोशियोलॉजी बनता है, क्योंकि इसमें पॉलिटिक्स की बात भी करते हैं, इसमें सोसाइटी की बात भी करते हैं, एक ह्यूमन साइकोलॉजी की भी बात भी करते हैं इंटरेक्शन के दौरान, और उसके बाद में हम पॉलिटिकल जो चीज़ें होती हैं उनकी भी बात करते हैं, क्या एक्ट्स है मैरिज से रिलेटेड, क्या एक्ट है एक एजेड वुमेन से रिलेटेड, ये सारी चीज़ें। ठीक है, तो इस सभी सोशल साइंसेस का सिंथेसिस है। ठीक है, सिंथेसिस है सभी सोशल साइंसेस का। तो सही बात है, पूरा एकदम वाइडर है, सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो सिंथेसिस ऑफ सोशल साइंस, सोशियोलॉजी इज अ जनरल साइंस। फिर ये दूसरा पॉइंट, और ये है हमारा तीसरा पॉइंट। ये दूसरा पॉइंट, पहला पॉइंट सोशियोलॉजी सिंथेसिस ऑफ सोशल साइंसेस, दूसरा सोशियोलॉजी इज जनरल साइंस। जनरल साइंस सब कुछ उसमें पढ़ा जाता है, सब कुछ जनरल में सब कुछ पढ़ते हैं। और थर्ड, कवर ऑल पार्ट्स ऑफ सोशल लाइफ। जितने भी हमारे सोशल लाइफ से रिलेटेड जितने भी पार्ट ऑफ लाइफ है हमारे, सब हम पढ़ते हैं यहाँ सोशियोलॉजी के अंदर। ठीक, तो सोशियोलॉजी को जिस स्पेशलिस्टिक और हॉलिस्टिक में जहाँ हम बहुत ज़्यादा लिमिटेड कर दिए थे, वहाँ फिर सिंथेटिक स्कूल में हमने बहुत ज़्यादा जो उसका रियल स्कोप है वो हमने दिखा, जो एक्चुअली में जो कवर करता है सोशियोलॉजी वो हमने देखा। ठीक, उसके बाद में दुर्किन जो थिंकर थे, उन्होंने इसके सिंथेटिक स्कूल से रिलेटेड क्या कहा, उन्होंने कहा कि जो हमारा सोशियोलॉजी है वो एक्चुअली में 3 पार्ट्स में उन्होंने बांटा सोशियोलॉजी को समझाने के लिए: सोशल मॉर्फोलॉजी, सोशल फिजियोलॉजी एंड जनरल सोशियोलॉजी। सोशल मॉर्फोलॉजी, सोशल फिजियोलॉजी एंड जनरल सोशियोलॉजी। सोशल मॉर्फोलॉजी में क्या आता है, टेरिटोरियल बेसिस, मीन्स कि कितनी कहाँ पॉपुलेशन है, कहाँ डेंसिटी है पॉपुलेशन है, तो इतनी गरीबी, इतनी डेंसिटी है, पॉपुलेशन ज़्यादा है तो वहाँ ज़्यादा फैसिलिटी की ज़रूरत है। इस तरह की चीज़ें हम सोसाइटी के बारे में पढ़ते हैं कि कहाँ ज़्यादा पॉपुलेशन, कहाँ कम, कौन सा एरिया ज़्यादा डेंस है, कौन सा कम, इस तरह की चीज़ें, कहाँ फैसिलिटीज़ ज़्यादा है, कहाँ कम, इस तरह जो टेरिटरी से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो हम सोशल मॉर्फोलॉजी में पढ़ते हैं। दूसरा सोशल फिजियोलॉजी। फिजियोलॉजी में क्या पढ़ते हैं, रिलीजन से रिलेटेड, वहाँ का रिलीजन ऐसा है, साउथ का रीजन ऐसा है, नॉर्थ का रीजन ऐसा है, वहाँ पे ऐसे लॉज है, वहाँ पे ऐसे रूल है, वहाँ नेटिव ऐसे नॉर्म्स है, वहाँ कस्टम्स ऐसे हैं, जगह जगह चीज़ें जो होती हैं वो पढ़ते हैं हम सोशल फिजियोलॉजी में। तीसरा जो उन्होंने बांटा वो जनरल सोशियोलॉजी। जनरल सोशियोलॉजी में सोशल फैक्ट्स की बात करते हैं, सोशल फैक्ट्स जो होते हैं, सोशल चीज़ें जो होती हैं, सोशल फैक्ट, अच्छा यहाँ पे इस तरह से वो चीज़ें होती थी, यहाँ पे इस तरीके से होती है, वो जगह जगह की चीज़ें जो सोशल फैक्ट है हर जगह का वो देखते हैं। सोशल फिजियोलॉजी में रिलीजन, मोरल लॉ, इन सब चीज़ों को देखते हैं हर जगह का। सोशल मॉर्फोलॉजी में जो पॉपुलेशन डेंसिटी, फैसिलिटी, पावर्टी, ये सारी चीज़ें होती है वो सोशल मॉर्फोलॉजी के अंदर आती हैं। इसी तरह और जो एक और थिंकर थे, उन्होंने भी अपने और ज़्यादा उसको वाइड कर दिया, जैसे सोशल प्रोसेस, सोशल कंट्रोल, और बांट दिया, इन 3 टुकड़ों को और बांटा उन्होंने, तो ये और बांट दिया, तो उसमें और भी ज़्यादा, तो मतलब मेनली इन्हीं का दुर्किन का ही पढ़ा जाता। उन्होंने एक और थे जिन्होंने और भी ज़्यादा बांट दिया, वो भी इम्पॉर्टेंट नहीं होता, मेनली अगर आप एक भी एक्सप्लेन कर देते तो मच इनफ। ठीक है, तो ये हमारा नेचर हमने पढ़ लिया, स्कोप पढ़ लिया, जो कि 2 स्कूल्स के अंदर हमने पढ़े, एक में लिमिटेड था बहुत ज़्यादा, दूसरे में हमने ब्रॉड करके जो एक्चुअली उसका स्कोप था वो पढ़ा। ठीक है, तो अब हम क्या पढ़ेंगे, यूजेस ऑफ सोशियोलॉजी, जो कि हमारा सोशियोलॉजी इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। जल्दी से हम यूजेस ऑफ सोशियोलॉजी की तरफ बढ़ते हैं। कब हमने नेचर पढ़ लिया, स्कोप पढ़ लिया सोशियोलॉजी का, अब हम यूजेस पढ़ेंगे सोशियोलॉजी का। नेचर पढ़ लिया, स्कोप पढ़ लिया, अब हम क्या पढ़ेंगे, यूजेस, जो हमारा इस वीडियो का लास्ट टॉपिक है। जल्दी से इसमें फिनिश कर रहे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, बस कुछ 8 पॉइंट है, बस समझने वाला है, ज़्यादा कुछ थ्योरेटिकल नहीं है इसमें, बस समझ के इसके बाद ये वीडियो फिनिश होता है। आप इसके पहले वाला भी वीडियो देख लीजिएगा, ये भी वीडियो देख लीजिएगा, पूरा आपका फर्स्ट यूनिट कवर हो जाएगा आराम से इन दोनों वीडियो में। ठीक है, तो यूजेस जो है हमारा सोशियोलॉजी का पहला, स्टडी ऑफ सोसाइटी इन अ साइंटिफिक वे। जो सोसाइटी हम देखते हैं आसपास अपने, उसमें एक्चुअली है क्या चीज़ें, अगर ये है तो उसके पीछे का रीज़न क्या है, ये सब हम सोशियोलॉजी पढ़ के समझ पाते हैं। तो स्टडी ऑफ सोसाइटी ना साइंटिफिक, हम साइंटिफिकली समझ पाते हैं कि जो चीज़ें एग्जिस्ट कर रही हैं सोसाइटी में ऐसी क्यों है, तो इसीलिए कहा जाता है स्टडी ऑफ सोसाइटी ना साइंटिफिक में। ठीक, फिर थ्रो लाइट ऑन अ सोशल नेचर ऑफ मैन। एक मैन है,
उसका कौन सोसाइटी में कैसा बिहेवियर है, कौन से ट्राइब्स, ये ट्राइब कुछ शेड्यूल्ड ट्राइब्स है वो ऐसे क्यों है, एक नॉर्मल जो पर्सन है वो ऐसा क्यों है। तो ये सब जो चीज़ें, अलग अलग तरह के जो पर्सन है, अलग अलग तरह के लोग हैं, उनके नेचर, उनके बिहेवियर के बारे में हमें पता चलता है, और वो ऐसे हैं तो है क्यों। तो ये सारी चीज़ें भी हम जानते हैं। तो थ्रो लाइट ऑन अ सोशल नेचर ऑफ मैन, जो एक मैन होता है, पर्सन होता है, वो उसका बिहेवियर किस किस तरीके का हो सकता है, कैसा हो सकता है, किस सोसाइटी में कैसा हो सकता है और क्यों हो सकता है, वो हम देखते हैं। ठीक। तीसरा, इम्प्रूव आवर अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोसाइटी। जैसे कि हम पर्सन जाने, साइंटिफिक वे में उसकी स्टडी की, ये सब जब जान रहे हैं तो हम अपनी सोसाइटी को क्या एक और बेटर तरीके से जान पा रहे हैं और अच्छा जान पा रहे हैं, चीज़ों को समझ पा रहे हैं। तो क्या इम्प्रूव्स आवर अंडरस्टैंडिंग ऑफ सोसाइटी। चौथा, इनरिचिंग कल्चर। इनरिचिंग कल्चर मतलब जब हम उस सोसाइटी को पढ़ रहे हैं तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो छुप गई हैं, जो हमें नहीं पता है, वो सब भी निकल के बाहर आता है। जैसे बहुत सारे फेमस डांस होते हैं अलग अलग ट्राइब्स के, अलग अलग जगहों के, जो कि धीरे धीरे लुप्त होते हैं। लेकिन जब हम सोसाइटी की स्टडी करते हैं सोसाइटी के थ्रू, तो उन चीज़ों के बारे में भी जानते हैं, तो वो चीज़ें भी निकल के आती है बाहर, और हमारा कल्चर इनरिच और ज़्यादा फुल, हमारा जो कल्चर है वो फुल हो जाता है डिफरेंट टाइप्स ऑफ चीज़ों से, मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ हमारे जो ट्रेडिशंस है, कल्चर है, नॉर्म्स है, उनसे। तो इनरिच ऑफ कल्चर। ठीक। पांचवा, ऑल्सो नो अबाउट द अदर पीपल। हम औरों के बारे में भी ज़्यादा अच्छा समझ पाते हैं कि अच्छा ये इस सोसाइटी से बिलोंग करता है, तो ये नॉर्मल सी बात है कि ऐसा बिहेव करेगा, ये इस दूसरी सोसाइटी से बिलोंग करता है कि नॉर्मल सी बात है, ऐसा बिहेव करेगा। जब हम समझ लेते हैं सोसाइटी को, तो एक ह्यूमन नेचर के बारे में भी जानना, अदर पीपल को जानना में भी हमारे लिए आसान हो जाता है, उसके बारे में हम ज़्यादा समझ पाते हैं। ठीक। छठवां, मेक पीपल टू बिकम ब्रॉड माइंडेड। जब हमें सोसाइटी के बारे में पता है, जैसे हम छोटे जाति के लोगों को देखते हैं, अरे वो एकदम गंदगी से रह रहे हैं, ऐसे रहने वाले, अरे ये दूर हटो इनसे। ठीक। लेकिन जब हमें पता है उनके पास पैसे नहीं है, वो साफ सफाई से चीज़ें नहीं कर सकते, बहुत अच्छी चीज़ें नहीं कर सकते, हमने सोशियोलॉजी में पढ़ा है इन चीज़ों के बारे में, तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्योंकि लाइफ ऐसी है और उनकी मजबूरी है वो। तो क्या हम जो नैरो माइंडेड, अरे दूर रहो, ऐसे रहते वैसे नहीं, अब हम ब्रॉड माइंडेड हो गए कि नहीं, ये चीज़ें ऐसी हैं, इसको इम्प्रूव हमें ही करना होगा, अपना कंट्रीब्यूशन देके, वैसे दूर हटने से चीज़ें नहीं हटने वाली। तो क्या हम ब्रॉड माइंडेड हुए, सोसाइटी की स्टडी करके जो हमारा नैरो माइंडेड थे वो हटा। ठीक है, ब्रॉड माइंडेड। सातवां, इम्पॉर्टेंट टू सॉल्व सोशल प्रॉब्लम। जैसे कि हमने पहले वीडियो में बताया था कि हमने सोशियोलॉजी की स्टडी क्यों शुरू की, ताकि जो सोशल प्रॉब्लम थे हमारी सोसाइटी में उसको दूर कर सकें, इसलिए सोशियोलॉजी आया ही। तो जो हमारा सोशल प्रॉब्लम है उसको दूर करने में भी, क्योंकि जब हम सोसाइटी को समझ लिए तो ये प्रॉब्लम इस वजह से हो रही है, तो वो वजह ही हटा लेंगे, तो हमारी सोशियोलॉजी की जो प्रॉब्लम है वो अपने आप हट जाएगी। ठीक। दूसरा, आठवां, हेल्प गवर्नमेंट टू ब्रिंग वेलफेयर प्रोग्राम्स। गवर्नमेंट को हेल्प करती है किसी भी वेलफेयर प्रोग्राम को चलाने में। जैसे हमने स्टडी कर रखी है ऊपर सोसाइटी के, अच्छा राजस्थान में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, गोवा में सबसे कम, तो फैसिलिटी ज़्यादा वहाँ चाहिए होगी, राजस्थान के लोगों को चाहिए वहाँ ज़्यादा। जिसके हमें पता है कि कौन सा एरिया बहुत ज़्यादा गर्म है, राजस्थान बहुत गर्म है, तो वहाँ पे वाटर वगैरह इस तरह की फैसिलिटी ज़्यादा की ज़रूरत है। जैसे उत्तर प्रदेश बहुत ही पॉपुलेटेड है, तो वहाँ ज़्यादा फैसिलिटी चाहिए, ज़्यादा अच्छा लेवल का एजुकेशन, ये सारी चीज़ें। तो कौन सी चीज़ें कहाँ की अर्बन सोसाइटी बहुत डेवलप है, कहाँ की बहुत अंडर डेवलप है, तो किसके लिए कौन सी पॉलिसी लाइन, जो अंडर डेवलप्ड है उनको डेवलप करना है, तो उनके लिए ज़्यादा अच्छी पॉलिसी होनी चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो है गवर्नमेंट को मदद मिलती है सोसाइटी की स्टडी से। ठीक। तो सोशियोलॉजी गवर्नमेंट की भी हेल्प करता है। तो ये 8 पॉइंट्स थे जिनसे हमने यूजेस जाने, तो हमने नेचर पढ़ लिया, यूजेस ऑफ सोशियोलॉजी देख लिया, स्कोप ऑफ सोशियोलॉजी देख लिया। तो हमारा ये सोशियोलॉजी का बीए के फर्स्ट ईयर का पहला यूनिट कंप्लीट होता है गाइस, और इसके पहले वाला वीडियो आप देख लीजिएगा, उसमें हम पूरा शुरू से बताए हैं। अब हम इसके बाद दूसरा यूनिट शुरू करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो और कोई भी क्वेरी अगर लगी हो तो नीचे मुझे कमेंट कर दें, और अच्छा भी लगा हो तो मुझे बताएं, ताकि मैं आपके लिए ऐसी और वीडियो ला सकूँ। और जो मेरा चैनल है उसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, ताकि मैं अपना जो भी नेक्स्ट वीडियो लाऊं तो उसमें आपको जो नेक्स्ट वीडियो लाऊं तो आपके फ़ोन पे नोटिफिकेशन चला जाए, क्योंकि मैं वीडियो बना देती हूँ और लोगों को पता ही नहीं चलता कि वो वीडियो आ गया और लोग परेशान रहते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो जो भी मैं अपने नए वीडियो अपलोड करूँगी आपको तुरंत मिल जाएगा। तो मेरे वीडियो के जस्ट नीचे मेरे चैनल का नाम है अपना BA क्लासेस, उसके जस्ट बगल में सब्सक्राइब लिखा होगा रेड कलर से, उस पर जाकर क्लिक कर देंगे तो सब्सक्राइब हो जाएगा। फिर जब भी मैं वीडियो बनाऊंगी तुरंत आप पे नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो वीडियो अच्छी लगे हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।